देखो यहाँ पे रास्ते सबसे पानी, देखो बड़ी रिस्क है और ऐसा पूरे रास्ते में है। पानी ऐसे रास्ते कैसे गए, देखो एक रास्ता है दूर जाने का, आगे जाने का, और यहाँ पे रास्ते से वापस आई हूँ। यहाँ से आने में भी डर लग रहा है। इतनी बारिश, इतनी बारिश, देखो ये पूरे नदी नाले सब बह के भर के बह रहे हैं। और हवा इतनी तेज थी, इतनी तेज बारिश हो रही है कि मानो गाड़ी पे भी बैलेंस जा रहा है। कितना रिस्की लग रहा है यहाँ से गाड़ी चलाना भी। इधर से देखते हैं क्या हाल है स्कूल का। मुझे तो डर लग रहा है। बाप रे बाप, आवाज कर रही है नदी। अभी कोई जा नहीं सकता उधर, उस साइड में सब ये साइड में रुके हुए हैं। देखो किस तरह से ये नाला पूरा ऊपर से पानी गिर रहा है इसका, मतलब मैं वहाँ तक जा नहीं पा रही हूँ।